you. Good evening. Thank you for joining us. A quick update coming to you on this conversation. The discussion between government and farmers have ended now. This is the sixth round of talks. I believe it's ended inconclusively. The protest has entered its 35th day on the borders of Delhi. The next meeting, we understand, will be held on the 4th of January. I was just looking through some of the news channels' coverage, and it's amusing. They're focusing on what was eaten because apparently, unlike previous instances where the farmers rejected the food served by government, this time the ministers ate what the farmers brought in from the langar. Now, news channels are interpreting this as some sort of, perhaps breaking of ice. We don't really know if that's the case, but this is what we understand and being reported right now. The government is saying MSP will continue. We've already given this in writing, but the farmer unions are clear about the fact that a written assurance of MSP is not what they're asking for. They're asking for a legal right to MSP that they can defend in court. Also, the government has proposed to form a committee. And the farmers have said that their demand is that the farm laws be repealed, so a committee will make no difference and they are not going to leave Delhi's borders until their demands are met. Farmers have demanded justice and compensation for the families of those who have died in the protest. I also want to point out that right now we have received a warning from the IMD, the Met Department, that there will be a severe cold wave over North India, especially over New Year's and immediately after that. So what does this mean for the farmers who are protesting? Joining me right now, Deepak Lamba, General Secretary of Swaraj India, and Bhupinder Singh, General Secretary of the Punjab Youth Wing of the BKU Rajiwal. Both of them have weak internet, so we're going to try and make this the best option we can. Also, we've invited members of the BJP and the government, none of whom have agreed to be part of this conversation. Just putting that out there. If Deepak Lamba can hear me, Mr. Lamba, good evening. Could you just take us through what you're picking up right now from those who attended the meeting and what went on in the meeting? Ji, Faiz ji, aaj jaisa schedule mein tha, 2 baje ke kareeb meeting shuru hui. Aur meeting shuru hote hi jo hamare 4 पॉइंट थे एजेंडा के, हमने उन्हीं के ऊपर स्ट्रिक्टली बातचीत को फॉलो करने का अपनी तरफ से जो एजेंडा था सामने रखा. मिनिस्टर्स की तरफ से कुछ जैसे पहले चर्चा होती थी उसकी शुरुआत हुई मीटिंग में, तो हमारे सभी लीडर्स ने इस बात पे ऑब्जेक्ट किया कि हम जो बात करेंगे वो एजेंडाज के ऊपर करेंगे, और इस बारे में थोड़ा सा वहाँ पे माहौल थोड़ा सा गर्मा गर्मी का हो गया और मीटिंग थोड़ी देर के लिए बंद हुई. उसके बाद जब मीटिंग दोबारा शुरू हुई तो मिनिस्टर्स की तरफ से ये था कि पहले पॉइंट पे ज्यादा दिक्कत आ रही है, हम दूसरे पॉइंट से शुरुआत करते हैं. तो दूसरे पॉइंट का जो एजेंडा था वो हमारा ये था कि एमएसपी को कानूनी हक बनाने की प्रक्रिया क्या रहेगी. तब ये एजेंडा डिस्कस हुआ तो बेसिकली सरकार की तरफ से ये सवाल आया कि एमएसपी से आपका मीनिंग क्या है. तो हमारे इस डेलीगेशन में एक महिला साथी जाती हैं, कविता जी, उन्होंने बड़े एक छोटी सी प्रेजेंटेशन के मेथड से हमारा व्यू एक्सप्लेन किया वहाँ पे. और उसके बाद जब ये बात हुई इस पे भी बात अटक गई क्योंकि डिसीजन कुछ हो नहीं रहा था. उसके बाद लंच आवर शुरू हो गया, लंच के बाद दोबारा मीटिंग हुई, और अभी मुझे खबर है, मीडिया में भी आपने जैसे बताया खबर आ गई है कि 4 एजेंडा में से जो लास्ट के 2 एजेंडा थे उन पे बात हुई है, जिसमें कि आपका बिजली ऑर्डिनेंस की बात हो रही है और पराली वाले जो कानून की बात हो रही है उस पे बात हुई है. उस पे दोनों पक्ष रजामंद हो गए हैं कि उनको हटा दिया जाएगा. सरकार की ये दलील है कि 50% ऑफ द मांग हमने मान ली है. तो मैं स्टार्टिंग में ही आपके सामने बात रखना चाहूंगा कि जो मांग थी, मेन डिमांड हमारा पहला एजेंडा ही है जिसमें 3 कृषि कानूनों का जिक्र है. यदि आप इसको 50% मान रहे हैं तो बिल्कुल ही गलत है. ये सीधा सीधा जो कहावत होती है उल्टा है कि हाथी निकल गया पूंछ बच गई, यहाँ पूंछ निकल गई हाथी बच गया है. तो देखते हैं 4 तारीख को क्या होता है. और जो आप कोल्ड की बात की, वो किसानों को तो ऑलरेडी सब कुछ झेलना पड़ रहा है. ये जो डिपार्टमेंट जो भविष्यवाणियां कर रहा है, मैं भविष्यवाणी क्या, मेरे पीछे आप देख रहे होंगे ये टेंट है और इसमें प्लास्टिक की शीट लगी है. ये शीट भी हमने डबल बाद में की, पहले कुछ दिन आए तो यहाँ धुंध की वजह से इसमें ओस का पानी सारी रात नीचे गिरता था. मैं शाजापुर बॉर्डर पे हूँ और आपको पता होगा ये इलाका जो है रेतीला है और यहाँ पे 0 के आसपास टेम्परेचर पहुंच जाता है. सुबह जो गाड़ी ट्रैक्टर हैं उसके ऊपर एक लेयर बर्फ की पतली लेयर जमी हुई मिलती है.
तो ऐसा नहीं है कि कोल्ड नहीं है, कोल्ड ऑलरेडी है, हम लोग तैयार हैं, चाहे कितने दिन लगे हम यहाँ बैठे हैं, और उसी तरह से ये आंदोलन चलता रहेगा, ये मेरा दिमाग। तो अगर मैं ठीक से समझ पा रही हूँ दीपक जी, आप ये कह रहे हैं कि बेसिकली चार ऐसे मांगे थे जिसका मेन मांग ये है कि जो तीन कानून लेके आए, जो काला कानून बोल रहे हैं आप नहीं सरकार, नहीं ये वापस ले जाए, इस नहीं पे कोई इसमें बातचीत नहीं हो पाई। दूसरी आपकी मांग ये है कि एमएसपी को वो लोग लीगल गारंटी, आपको लीगल राइट के तौर पे दे दे, उस पे कोई मतलब समझौता नहीं हुआ। तो तीसरी और चौथी जो मांग है आपकी, ये छोटी मांगे हैं, इलेक्ट्रिसिटी और ये स्टबल बर्निंग के बारे में, इस पे बातचीत होगी। तो आपका कहना है कि दो चीजें पे बातचीत हो गई, कि इसका मतलब ये नहीं कि 50% जो मांगे हैं आपके सरकार ने सुन ली है। तो नहीं, आपका जी मैं इसमें भी थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूंगा। मैं मुद्दा ये नहीं है कि हमारी चार मांगे थी, हमारे आज के मीटिंग के चार एजेंडा थे और इसी क्रम में हमने बात करनी थी। मांग जो अभी भी है, मेन मांग वही है, जो कृषि कानून है उसको रद्द करवाना है और एमएसपी का कानूनी अधिकार दिलवाना है। तो बड़ी चीज तो ये है, जो 50% का एक डाटा लेके आ गए, चार पॉइंट में से दो मान लिए, दो रह गए, बेसिकली पहले दो पॉइंट्स में ही सारी कहानी है। जो किसान आया है 4 महीने से, जो अभी ठंड में बैठा है और यहाँ आंदोलन कर रहा है, वो पहले दो पॉइंटों के लिए है। दूसरी जो आपने तीसरा और चौथा पॉइंट बताया, उसमें चौथा तो अभी पब्लिक डोमेन में डाला गया है, पब्लिक डोमेन में वो चीज डाली गई है कि आप उस पर व्यू दीजिए। तो ये तो किसान संगठनों की दूरदर्शिता है कि उन्होंने पहले से ही इस पे ऑब्जेक्ट कर दिया है, जो बिजली वाले कानून की मैं बात कर रहा हूँ। और पराली वाला तो प्रैक्टिकल था ही नहीं। आप यदि देखें, एक एक करोड़ का फाइन यदि आप किसी पे लगाते हैं तो आप उसको जेल भेज दिए, फांसी पे लटका दीजिए, वो दे थोड़ी पाएगा। तो ये दो चीजें मान लेना ठीक है, हमारी जीत है। छठे राउंड की टॉक के बाद भी हमें कुछ हासिल हुआ है, हम इसमें खुश हैं, और ऐसा नहीं है कि आंदोलन वापस हो रहा है, आंदोलन और तेज होगा। उपेंद्र सिंह जी की इंटरनेट जो है थोड़ी सी कमजोर है, तो हम दीपक जी से ही बात करते हैं। दीपक जी, ये बताइए, आपकी जो मेन डिमांड है जिसके ऊपर ये पूरी आंदोलन चल रही है, कि ये जो कृषि के कानून लेके आए सरकार, इस कानून की पूरी तरह से आप वापस ले लो, ये आपकी डिमांड है। आप ये नहीं कह रहे कि उसको अमेंड करो, कि उस पे हम बातचीत करेंगे, इस पे कमिटी बिठाओ, जिन सारे ऑफर्स जो सरकार ने आपको दिए अब तक कि हम कमिटी बिठाते हैं इस पे, नहीं तो हम एक दो चीजें अमेंड कर लेंगे। आपका कहना है कि इसको पूरी की पूरी आप वापस ले लो। क्या आप बता सकते हैं कि आज की जो बातचीत हुई थी सरकार और किसानों की यूनियन के बीच में, क्या सरकार वापस लेने की बात कर रही है कि उस पर अभी तक कोई बातचीत नहीं हुआ? Are they both standing very firmly on their ground saying that we are not taking this back? देखिए, मैं दो पक्षों की अलग अलग तस्वीर है यहाँ पे। किसान पहले दिन से, आज से 4 महीने पहले जब इस आंदोलन की तैयारी हमने गांव से शुरू की, हम बिल्कुल फर्म थे और बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर थे कि हमें ये कानून रद्द चाहिए। जो दूसरी पार्टी है यानी कि केंद्र सरकार, वो उनको लग रहा था ये कोई मांग नहीं है, ये जनता की या किसानों की मांग नहीं है, उनको ऐसा फील हो रहा था ये एक बिजनेस टेबल की नेगोशिएशन है कि आप ये नहीं ये ले लीजिए, इतना कम कर लीजिए, मैं इतना बढ़ता हूँ, आप इतना बढ़िए। ये बेसिकली एक बिजनेस डील की तरह वो इसको प्रपोज कर रहे थे। हम ये कह रहे हैं कि ये आने वाले भविष्य में किसान और किसानियत देश से खत्म कर देगी। आप 60% लोगों का फैसला सिर्फ अपने यहाँ बैठ के नहीं कर सकते जब तक कि किसी किसान संगठन, किसी किसान से बात ना हुई हो। तो हमारा मुद्दा क्रिस्टल क्लियर था। हम अब भी उसी बात पे अड़े हैं कि ये जो हमारी मांग है वो स्पष्ट है और इसको ले बिना किसान आंदोलन वापिस होने वाला नहीं है। हाँ, सरकार की तरफ से नेगोशिएशन बार बार हुई। वो पहले चर्चा करके, आपको ध्यान होगा जब हमने पहले या दूसरे राउंड के बाद बात की थी, तो सरकार को उस टाइम तो ये लग रहा था कि ये तो ऐतिहासिक तोहफा हमने किसानों को दिया है, उनको इसमें कोई कमियां नजर नहीं आती थी। तब हमने तीसरी टॉक में उनको एक डॉक्यूमेंट दिया था, तो उसमें हमने लिखा कि टोटल जो इसमें फ्लॉज हैं जिसकी वजह से हम ये कह रहे हैं कि इसको रद्द करना चाहिए, 9 ऐसे पॉइंट थे जो सभी कानूनों में ठीक नहीं थे, गलत थे। उसके बाद इंडिविजुअल कानूनों में हमने बात की, किसी में 8, किसी में 12, किसी में 17 ऐसे क्लॉज थे जो कि होने नहीं चाहिए। हमने ये नहीं कहा कि इनको अमेंड कर दीजिए, इनको संशोधित कर दीजिए। हम ये कह रहे थे कि हम ये रद्द करने की मांग क्यों कर रहे हैं, वो ये पॉइंट है। हम उनको संशोधित करने की बात नहीं कर रहे थे, हम उनका जो
उत्तर था या जो हमने डॉक्यूमेंट दिया वो इसलिए दिया कि इनको रद्द करना चाहिए क्योंकि ये पॉइंट्स हैं, हम उनको अमेंड नहीं करवाना चाह रहे। यदि वो अमेंड की बात करते हैं तो मान लो वो पॉइंट आप सारे हटा देते हैं तो कानून ही हट जाता है। तो अल्टीमेटली हमारी तरफ से जो नेगोशिएशन थी, नेगोशिएशन भी छोड़िए, हमारी जो मांग थी वो बिल्कुल स्पष्ट है, आज भी स्पष्ट है, 4 महीने पहले भी स्पष्ट थी, और जब तक सरकार के साथ सारी मांगों पे बात नहीं हो जाती तब तक स्पष्ट रहेगी। तो इसमें ये जरूर था, किसान का तो पक्ष क्लियर रहा, सरकार का पक्ष धीरे धीरे बदलता रहा। पहले उन्होंने ऐतिहासिक तोहफा बताया, फिर उसमें कुछ संशोधन की बात की। संशोधन का मतलब ये होता है कि उनको भी कुछ कमियां दिखने लगी बार बार कहने से। संशोधन के बाद अब वो कुछ चीजों पे मान गए हैं कि इसको हम हटा देते हैं। अब मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में वो ये कहेंगे कि हाँ किसान जो कह रहे थे वो ठीक था और इनको रद्द करना चाहिए। लेकिन इसमें एक जरूर ये मैं कहना चाहूंगा कि यहाँ पे पार्टियां सिर्फ दो नहीं है, यहाँ पे पार्टियां सिर्फ दो नहीं है। किसान के नाम पर जो बिल फाड़ा जा रहा है, बेसिकली इन कानूनों का ऐतिहासिक तोहफा, उसमें कोई ना कोई थर्ड पार्टी जरूर एग्जिस्ट करती है। इसमें जो फायदा है यदि किसानों का नहीं है और सरकार को भी लगता है कि उनका फायदा नहीं है, वो देश हित में कुछ कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि कोई ना कोई थर्ड पार्टी है जिसका कुछ हित हो रहा होगा। दीपक जी, राष्ट्र पिछले पिछले एक दो दिन में हमारे डिफेंस मिनिस्टर मिस्टर राजनाथ सिंह की एक इंटरव्यू थी ANI में, जिसमें उन्होंने कहा कि जरूर विदेशी कोई ऐसी पावर्स है जो हमारे किसानों को गुमराह कर रहे हैं, मिसलीड कर रहे हैं। वो बात अभी भी चल रही है, कल की बात है, कल की इंटरव्यू की बात है, वो एक बात है। दूसरी बात, ये बताया जा रहा है अभी भी कि शायद फार्मर्स को सुननी चाहिए, किसान को मिसलीड किया जा रहा है। अभी आपके जो आप जो कैंप में है, अभी आप बाकी किसानों के साथ कैंप कर रहे हैं, तो उनकी मूड क्या है, वो क्या कह रहे हैं इन चीजों के बारे में? देखिए, अब किसानों ने जैसे आप मतलब अब ये हमारे लिए थोड़ा रूटीन हो गया है। देखिए, 4 महीने पहले बात आई थी कि ये तो खालिस्तानी है, वो मुद्दा बिल्कुल खत्म हो गया धीरे धीरे। फिर हमारे कुछ हरियाणा के कृषि मंत्री और कुछ नेताओं ने, बीजेपी के अध्यक्ष जी ने ये बोला कि ये चाइना पाकिस्तान का कुछ लेना देना है इन आंदोलन से, तो वो मामला भी बिल्कुल खत्म हो गया। लोगों ने उनके इवन उनके कुछ लोगों ने उस बारे में ऑब्जेक्ट किया कि चाइना पाकिस्तान कहाँ से आ गया। अब जो आप बात कह रहे हैं कि राजनाथ सिंह जी ने ANI की बात की, ANI से बात करके ये कहा कि विदेशी ताकतें हैं। देखिए, हमारे देश में नेताओं का एक ये बिल्कुल परफेक्ट लाइन है, कोई प्रॉब्लम हो जाए तो आपने सिर्फ यही कहना है कि विदेशी ताकतों का हाथ है। तो हमें अपने आप को भी देखना होगा, हम अपने हाथों से क्या कर रहे हैं। कानून बनाने के लिए, कृषि कानून लाने के लिए विदेशी ताकतों का हाथ यदि हो सकता है, हो, लेकिन इसके लिए इसके विपक्ष में जो मांग कर रहे हैं किसान, उसमें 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 विदेशी ताकतें नहीं है। जिसने ये गलत काम किया उसके साथ हो सकता है कुछ विदेशी का ताकतें, कुछ बड़ी कंपनियां, कुछ बड़े उद्योगपति, कुछ FDI करने वाले लोग, कौन कौन शामिल हो सकता है। जी, मुझे ऑडियंस को से माफी मांगनी, एक चीज समझानी है कि भूपेंद्र सिंह की जो इंटरनेट है बहुत कमजोर है, लेकिन उनकी ऑडियो आ रही है, तो बस ऑडियो से ऑडियो पे बात करेंगे, उनकी वीडियो आपको दिखेगी नहीं। भूपेंद्र सिंह के हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। क्या आप हमें बता सकते हैं कि आपकी जो यूनियन है अभी BKU, इस यूनियन की तरफ से कितने लोग जुड़े हुए हैं और कितने लोग आने वाले हैं आपके? अब हमने अभी अभी देखा कि बाकी सारे राज्यों में से लोग पैदल अभी चल के अभी आ रहे हैं दिल्ली, तो आंकड़े क्या है BKU के हिसाब से, आंकड़े क्या है प्रोटेस्ट के? जी, BKU राज्यवाल से जुड़ा हुआ हूँ मैं, जो हमारा संगठन है जी। पंजाब में आज जो पोजीशन है, पंजाब के लोग किसी भी संगठन से, किसी भी पार्टी से ऊपर उठकर इस आंदोलन में शामिल हो रहे हैं। पंजाब से क्या, हरियाणा के पूरे देश में अब संगठन जो है बहुत पीछे रह गए हैं। मेन किसान का इशू बन गया है आंदोलन में शामिल होना। हर किसान अपने आप वॉलंटियर तौर पर इस आंदोलन में शामिल हो रहा है, एक से एक बढ़कर, मोटरसाइकिल से लेकर ट्रक तक, जो भी व्हीकल उनको सूट करता है उसी व्हीकल पर वो आंदोलन की ओर चल पड़े हैं, और देर रात उनका शामिल होना जारी है। और ये आंदोलन एक पंजाब या हरियाणा का नहीं, अब पूरे देश का जन आंदोलन बन चुका है। इसके लिए मैं सारे देश के किसानों को बधाई दूंगा कि उन्होंने इस इशू को समझते हुए इतना बड़ा जन आंदोलन खड़ा किया कि गवर्नमेंट को 2 कदम पीछे हटना पड़ा, 2-4 कदम और बचे हैं, वो भी पीछा हटना पड़ेगा। ऐसे पंजाब देश का किसान सरकार को झुका कर ही हटेगा।
नहीं तो इसके अलावा कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है सरकार के पास। भूपेंद्र सिंह जी, अब रिपोर्ट्स अभी आ रहे हैं, अब मैं इंडिया टुडे और एनडीटीवी में पढ़ रही हूँ कि 20 प्रोटेस्टर्स एजिटेशन करते करते उनकी वो शहीद हो गए, उनकी मौत हो गई। क्या इनके बारे में थोड़ी डिटेल्स बता सकते हैं, और क्या और भी ऐसे आप प्रिकॉशंस ले रहे हैं अभी प्रोटेस्ट में कि और लोगों की ऐसी ऐसी डेथ ना हो? जी देखिए, दुर्भाग्यवश पूरे देश से 48% आज तक शहीद हो चुके हैं इस आंदोलन में। उनके अलग अलग कारण रहे हैं, कुछ वहां पर ठंड की वजह से हार्ट अटैक के, और कुछ रास्ते में ट्रैफिक में एक्सीडेंट का कारण जो हुआ है। वही हम किसानों को बड़े पद्धर पर यही बता रहे हैं कि रात को ट्रैवलिंग के समय सावधानी बरतिए, प्लीज रात के समय बिल्कुल ना चलें क्योंकि धुंध बहुत पड़ती है पंजाब में। इधर जब सड़क पर आवाजाही होती है रात को, ट्रैफिक में एक्सीडेंट के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। और दूसरी तरफ हमने जहां सिंगू बॉर्डर टिकरी बॉर्डर पे भी गर्म पानी के लिए नहाने का काफी बड़े लेवल पर इंतजाम किया है। खालसा एड खास तौर से मैं मेंशन करना चाहूंगा, जो खालसा एड है वो इस आंदोलन में बहुत बड़े पद्धर पर अपनी ओर से वॉलंटियरी सेवा निभा रहा है, गर्म पानी की और टेंटिंग की। वो उन्होंने सोने के लिए शिविर दिए, उस दिन से हार्ट अटैक के जो मामले हैं काफी कम हुए हैं। और सरकार का जो है एटीट्यूड, उसी जो है अपना संस्था है उसको आतंकवादी घोषित करने पे गोदी मीडिया का पूरा जोर लगा हुआ है। कितनी हासोहीनी बात है कि एक तरफ जो किसानों के लिए सेवा कर रहे हैं, दिन रात डटे हुए हैं, उनको आतंकवादी कह रहे हैं, कितनी शेमफुल बात है, बहुत ही माड़ी बात है जी। आखिरी सवाल दीपक जी से। दीपक जी, आपने कहा कि आप लोग रेडी हो, आप अभी आप प्रोटेस्ट में हो, आप कैंप में ही जुड़े हैं, कितनी देर तक चलेगी ये प्रोटेस्ट और कब तक चल सकती है? देखिए, हम इनिशियली 4 महीने का लंगर लेके किसान आए थे, जो हमें पता लगा था कि ट्रॉलियों में जो लंगर है, 4 महीने का लंगर लेके तो किसान इस तरीके से आया था कि गांव में उसने 2-2 किलो आटा इकट्ठा किया, ट्रैक्टर भरा और सब लोग आ गए। अब उसके बाद हुआ कि जैसे जैसे ये बात पूरे देश में फैली, तो जिन लोगों की जनरेशंस गांव छोड़ के शहरों में बस गई थी या जो कोई नौकरी कर रहे थे, बिजनेस कर रहे थे, उनके सेंटिमेंट्स इस आंदोलन के पक्ष में आए। तो अभी स्थिति ये है कि वो 4 महीने वाला भी हम क्रॉस कर चुके हैं, और लोगों का जो डोनेशन आइटम देने का, कोई कंबल भेज रहा है, कोई रसद भेज रहा है, कोई पानी भेज रहा है, कोई हमारे लिए गर्म कपड़ों का इंतजाम कर रहा है, कैब भेज रहा है, ये सारा आइटम्स वो भेज रहे हैं। तो आप तैयारी की बात करें तो किसान तो एक लंबे अरसे तक इसको तैयारी के साथ चल सकता है। अब मुद्दा ये है कि सरकार कब इन बातों पर गौर करेगी। 4 तारीख को मीटिंग है, हमें उम्मीद है कि हो सकता है 4 तारीख तक कुछ मामला और सोल्व हो जाए, सारी मांगे मान ली जाएं, तो उसके बाद किसान अपने घर वापस जाएंगे। और हमारे जो कार्यक्रम है वो ये था कि 31 तारीख को हमारा एक ट्रैक्टर मार्च था जो कि सिंघू बॉर्डर से और फिर टिकरी बॉर्डर पे और फिर शाहजहांपुर बॉर्डर तक आना था। अब ये फैसला हुआ है कि वो जो मार्च था वो कल था 31 तारीख को, उसको स्थगित कर दिया गया है अभी के लिए। लेकिन हमारा एक कार्यक्रम है 1 जनवरी का, जिसमें हमने देशवासियों को और सभी लोगों को ये अपील की थी कि जिन नए साल का पहला दिन आप अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ किसी भी किसान प्रोटेस्ट के साइड पे जाके बिताएं। तो ये प्रोग्राम एज इट इज है, हम अभी भी अपील कर रहे हैं, अनुरोध कर रहे हैं देशवासियों से कि वो जरूर इस आंदोलन में शामिल हों। और आप देखिए कि ये आंदोलन धीरे धीरे जब से ये शुरुआत हुई है बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा है, सेंटिमेंट्स बढ़ रहे हैं, कम नहीं हो रहे हैं। यदि मैं आपको शाहजहांपुर बॉर्डर की बात करूं तो यहाँ पे अलग अलग प्रांत के, अलग अलग स्टेट के लोग आए हुए हैं। अभी हमारी जानकारी के अनुसार यहाँ महाराष्ट्र के लोग हैं, गुजरात के लोग हैं, यूपी के लोग हैं, बिहार के लोग हैं, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब तो है ही, इसके अलावा हमारे पास गुजरात से ये है कि वो 15 तारीख तक वो लोग आ जाएंगे यहाँ काफी मात्रा में। और महाराष्ट्र में एक ये जरूर है कि उनके पंचायत चुनाव 20 तारीख को होने हैं, 20 तारीख को उनके पंचायत चुनाव हैं, उसके बाद महाराष्ट्र का भी जत्था यहाँ आना शुरू हो जाएगा। तो तैयारी के मामले में मुझे लगता है कि समाज का सपोर्ट जब किसी आंदोलन को मिलने लगता है तो उसकी कोई टाइम लिमिट नहीं रहती। ये ऐसा ही है जैसा हमारा आजादी का आंदोलन था, सब लोग शामिल थे,
कोई मॉरली था, कोई फिजिकली था, कोई किसी तरह भी शामिल था, जिसका जितना मैं कहता हूँ कि जितनी जिसकी कैपेसिटी है, जितना जिसका टाइम है, उस तरह हो रहा है। शाहजहांपुर बॉर्डर में अभी हमारा ये हाईवे जाम है, लेकिन कॉर्नर पे एक सर्विस लेन चल रही है जिसपे छोटी गाड़ियां निकल रही हैं, कार निकल रहा है, मोपेड निकल रही है, तो बहुत से लोग आके रुकते हैं, अपने बच्चों के साथ लेके यहाँ हमसे मिलने आते हैं और अपनी तरफ से ये कहते हैं कि आपको क्या चाहिए हमें बताइए, हम आपके लिए लेके आएंगे। तो इस तरह का वातावरण जब बनने लगता है कि किसी आंदोलन में जो आदमी परेशान हो रहा है वही आपकी हेल्प के लिए आना शुरू होता है। हम जरूर ये कहते हैं कि लोगों को परेशानी हो रही है और जो परेशान हो रहा है वही आपकी हेल्प के लिए आ रहा है, तो इसका मतलब हमें ये चिंता करने की जरूरत नहीं है कि हम कितने दिन टिकेंगे। हम यहाँ टिकने वाले हैं और जब तक ये आंदोलन तब तक पूरा नहीं होगा जब तक कि बिल वापस नहीं होगा। All right, so in conclusion, and I'm looking at, you know, the news coverage on a lot of the television channels that say basically that 2 out of 4 demands have hit a resolution in this conversation and the other 2 will likely to be resolved in the 4th of Jan in the next conversation. It's important to understand that there were 4 things on the agenda. The most important thing was the first demand, which is to repeal all 3 laws in their entirety. The second demand was to give a legal right on MSP to all farmers. The third and the fourth were much smaller demands about the electricity laws right now and about the stubble burning laws right now. So what we have is a government who has had a conversation on the last 2 matters, which are not really the main sort of matters or the main mudda of the protest that they're seeing right now. The first 2 matters, which is really what this is about, there's been no sort of breaking of ice at all. So what you're seeing really on television at this point in those cover, in that coverage, is a misrepresentation of the facts, which, let's be honest, we should be used to by this point because it's largely what they have done so far. So this is where we are. Impasse continues. There's been no breaking of ice. What there is, as we have understood, is a forming of ice out of the cold in the borders where these farmers continue to camp. We've received a prediction of further dropping of temperature at these borders. They're not going to call off their protest right now. It's going to continue. More farmers are coming in from other states. Remember, in Patna, we had farmer unions march to the governor's house as well. So all of this is happening and this is not going to go away anytime soon. It's important for us to keep an eye on it and to be invested in this because this is where our food comes from. All right, I'm going to leave you here. Thank you so much for joining us and thank you for that quick clarification. Deepak, thank you. Deepak Lamba and Bhupendra Singh, thank you for joining us and helping us understand what's going on right now in the conversation between the farmers and the government. Thanks for watching. Good night.